सब्सक्राइब कीजिए परितोष टेक्निकल चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो दोस्तों चलिए पावर को ऑन कर लेते हैं यहाँ पर और फिर पेयरिंग करेंगे अपने मोबाइल से। तो ये है पावर ऑन और ऑफ का बटन। तो चलिए हम इसे प्रेस करते हैं। Power on. You've plugged into Nirvana. Your device is ready to pair. तो पावर हमने ऑन कर लिया है और यहाँ पर इंडिकेटर लाइट ब्लिंक हो रहा है, जैसा कि आप देख सकते हो ब्लू कलर का। तो ये पेयरिंग के लिए रेडी है। तो मोबाइल ले लेते हैं और अब यहाँ पर हम अपना ब्लूटूथ वाला ऑप्शन ऑन कर लेते हैं मोबाइल का, और अब हम सर्च करेंगे ये जो स्पीकर है। Now connected to Boatstone 170. तो दोस्तों हमारे मोबाइल ने सर्च कर लिया है बोट स्टोन 170 और इसके अंदर में अभी 70% बैटरी रिमेनिंग है, अगर आप देख सकते हो यहाँ पे दिख रहा है। तो चलिए अब यहाँ पर हम बहुत सारे म्यूजिक सुनेंगे और आपको बताएंगे कि इसका बेस कैसा है और साउंड क्वालिटी आपको कैसी दी गई है। I need feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath or reveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. Ladies and gentlemen, anytime we want. Has anybody told you want? तो दोस्तों अब हम यहाँ पर डालेंगे वाटर ड्रॉप स्पीकर पे और देखेंगे कि क्या ये ख़राब होता है या नहीं है, क्योंकि IPX6 की रेटिंग के साथ में आता है। तो ये वाटर असिस्टेंट है और यहाँ पर हमारे सामने वाटर रखा हुआ है। तो यहाँ पर म्यूज़िक ऑन करेंगे और उसके बाद इसके ऊपर वाटर डालेंगे और देखेंगे कि यहाँ पर वाटर डालने के बाद ये ख़राब होता है या नहीं है, इसकी साउंड क्वालिटी और बेस कैसी रहती है। तो चलिए यहाँ पर म्यूज़िक को ऑन करते हैं और उसके बाद ये वाटर जो है इसके ऊपर डालते हैं। Rosie, sweet Rosie, you carry me through every storm. Rosie, sweet Rosie, oh, won't you wait for me tonight? Morning, you wake me, it's way too early, but I don't care. You're not faking, you ain't so candy. Kiss in my face, you're amazing. Just not too often, give me that look. Now we back, put me in the coffin. Now you keep me up at night. La-di-da-di-da-di, watching movies black and white. La-di-da-di-da-di, when I see you overjoyed. I'm your Paris, you're my heaven, yeah, we safe and Troy. La-di-da-di-da-di. Rosie, sweet Rosie, you carry me through every storm. Rosie, sweet Rosie, oh, won't you wait for me tonight?
काफ़ी बढ़िया स्पीकर है, कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है, देखने में काफ़ी बढ़िया लगता है। इसकी जो साउंड क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया मुझे लगा और जो बेस है वो भी काफ़ी बढ़िया आपको दिया गया है। 1800 मिलियन पावर की बैटरी है, तो यहाँ पर आपका जो बैकअप है काफ़ी बढ़िया आपको मिलने वाला है। बहुत ही कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है, जैसा कि आप देख सकते हैं, देखने में काफ़ी बढ़िया लगता है और इसकी जो बिल्ड इन क्वालिटी है वो भी अच्छी आपको दी गई है। 5 वाट का स्पीकर है, तो यहाँ पर साउंड क्वालिटी अच्छी है और ब्लूटूथ 4.2 के साथ में आता है। कनेक्टिविटी आपको अच्छी मिल जाती है। इसका जो वायरलेस रेंज है वो है 10 मीटर और काफ़ी बढ़िया से ये काम करता है। यहाँ ऊपर में आप देख सकते हो जो मल्टी फंक्शन बटन आपको यहाँ पर साइड में दिया गया है, तो आप इसका उपयोग करके पावर ऑन और ऑफ कर सकते हो। और अगर आपको कोई कॉल आ रहा है तो आपको यहाँ पर इसे प्रेस करना है और आप कॉल को आंसर कर पाओगे और कॉल को एंड करने के लिए भी आपको एक बार प्रेस करना है, तो यहाँ पे कॉल को आप एंड कर पाओगे। कॉल अगर कोई आ रही है तो उसे रिजेक्ट करने के लिए ये जो बटन है इसे आपको 2 सेकंड दबा करके होल्ड करना है, तो कॉल आपका रिजेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पर जो हमारे वॉल्यूम रॉकर आपको दिए गए हैं, तो यहाँ पर आप वॉल्यूम को इंक्रीज कर सकते हो, डिक्रीज कर सकते हो। और ये जो प्लस का बटन आपको दिया गया है, तो वॉल्यूम को आप इंक्रीज कर पाओगे और यहाँ पर आप मीडिया को कंट्रोल कर पाओगे। नेक्स्ट ट्रैक में आप चल जाओगे और यहाँ जो माइनस का आपको बटन दिया गया है, तो यहाँ पर आप वॉल्यूम को डाउन कर पाओगे और प्रीवियस ट्रैक में आप चले जाओगे। माइक्रो SD कार्ड का सपोर्ट आपको यहाँ पर दिया गया है, जो TF कार्ड स्लॉट है। तो अगर आपके पास माइक्रो SD कार्ड है और उसके अंदर में आपके बहुत सारे सॉन्ग से गाने हैं, तो उसे लगा करके आप यहाँ पर म्यूजिक वगैरह सुन सकते हो। क्वालिटी इसकी काफ़ी बढ़िया मुझे लगी। सबसे अच्छी बात मुझे यहाँ पर बोट स्टोन 170 में यह लगी कि अगर आपके पास बोट स्टोन के 2 स्पीकर हैं तो एक दूसरे में आप पेयरिंग करके और यहाँ पर म्यूजिक को आप ऑन कर सकते हैं और काफ़ी मज़ा ले सकते हैं। तो अगर आपके पास बोट स्टोन 170 के 2 स्पीकर हैं तो एक दूसरे में आप पेयरिंग कर लें, कनेक्ट कर लें और उसके बाद आप दोनों में ही म्यूजिक को एंजॉय कर सकते हैं। बोट स्टोन 170 1150 रुपये में काफ़ी बढ़िया ब्लूटूथ स्पीकर है। डिज़ाइन काफ़ी सॉलिड आपको दिया गया है, काफ़ी बढ़िया से वाटर असिस्टेंट काम करता है। मैंने आपको यहाँ पे पानी गिरा के भी दिखाया और यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। बढ़िया स्पीकर है। आप डेफिनेटली अगर ऐसा कॉम्पैक्ट स्पीकर लेने की सोच रहे थे तो डेफिनेटली मैं आपको कहूँगा कि आप ले सकते हैं। जहाँ से आप इसे परचेज कर सकते हैं मैं उसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ओवरऑल यहाँ पे क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। अगर मुझे इसे रेटिंग देना होगा तो मैं इसे 5 में से 4.8 देना चाहूँगा। बढ़िया स्पीकर है, कॉम्पैक्ट डिज़ाइन का है और देखने में काफ़ी बढ़िया लगता है। तो दोस्तों चलिए मैं अपने मोबाइल के साथ इसे पेयरिंग करने वाला हूँ। तो यहाँ पर आपको पावर ऑन और ऑफ का बटन दिया गया है, तो इसे आपको प्रेस करके इसे ऑन करना है। Power on. You've plugged into Nirvana. Your device is ready to pair. तो हमारा डिवाइस रेडी है पेयरिंग के लिए। तो ये स्पीकर साइड में रखते हैं, मोबाइल हाथ में ले लेते हैं, ब्लूटूथ को ऑन कर लेते हैं जो मोबाइल का ब्लूटूथ है। तो स्टोन 190 करके यहाँ पर सर्च में आ चुका है जैसा कि आप देख रहे हो। अब चलिए इसे पेयरिंग करते हैं। You're now connected to Stone 190. तो हमारा जो स्पीकर है वो कनेक्ट हो गया है, हमारे मोबाइल से पेयरिंग हो गया है। इन यूज फॉर कॉल्स एंड मीडिया प्लेबैक बैटरी लेवल 70%। तो इसमें अभी 70% बैटरी रिमेनिंग है। I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no.
ओक स्टोन 190 का काफ़ी बढ़िया ब्लूटूथ स्पीकर है, एकदम कॉम्पैक्ट डिज़ाइन का है और काफ़ी बढ़िया है। ब्लूटूथ 5.0 के साथ में आता है, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है ब्लूटूथ 5.0 और इसका जो रेंज है वो अप टू 10 मीटर बहुत ही बढ़िया से काम करता है। बात करें यहाँ पर म्यूजिक की, बेस बहुत अच्छा दिया गया है, साउंड क्वालिटी भी आपको बहुत बढ़िया दी गई है। 100% वॉल्यूम में अगर आप यहाँ पे प्ले करेंगे तो 3.5 घंटे का आपको ये बैकअप देता है। 70% वॉल्यूम में आपको ये 5 आवर्स का बैकअप दे देता है। मैंने यहाँ पे बहुत सारे कॉल्स भी किए हैं तो यहाँ पे जो कनेक्टिविटी है वो बहुत बढ़िया काम करता है और यहाँ पे आपको गूगल असिस्टेंट भी दिया गया है और आप सीरी को भी एक्टिवेट कर पाएंगे। 52 mm का यहाँ पे ड्राइवर साइज आपको दिया गया है। तो यहाँ पे जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी बढ़िया है, बेस ज़बरदस्त है और अगर आपके पास बोट के 2 स्पीकर हैं तो आप एक दूसरे में काफ़ी इजीली कनेक्ट कर पाएंगे और दोनों स्पीकर को एक साथ यूज कर पाएंगे। क्वालिटी मुझे इसकी काफ़ी बढ़िया लगी। 800 मिलियन पावर की बैटरी के साथ में आता है तो बैकअप आपको अच्छा मिल जाता है। स्पीकर में जितने भी बटन्स दिए गए हैं तो वो काफ़ी बढ़िया से काम करते हैं और आप यहाँ पे मीडिया को काफ़ी इजीली कंट्रोल कर पाएंगे, वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन कर पाएंगे। अगर कोई कॉल आ रहा है तो आप उसका आंसर कर पाएंगे। अगर आपको कोई कॉल रिजेक्ट करना है तो आप कॉल को रिजेक्ट कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया से काम करता है जितने भी बटन्स आपको स्पीकर में दिए हुए हैं। तो 1000 रुपये में ये स्पीकर काफ़ी बढ़िया है। मैंने यहाँ पर बहुत सारे म्यूज़िक प्ले किए और मैंने आपको यहाँ पर वाटर में डाल के भी दिखाया कि IPX7 की जो रेटिंग के साथ में आता है तो बढ़िया से काम करता है। अगर मुझे इसे रेटिंग देना होगा तो मैं इसे 5 में से 4.8 देना चाहूँगा क्योंकि जिस प्राइस रेंज में आता है और ब्लूटूथ 5.0 लेटेस्ट है तो इसकी जो म्यूज़िक क्वालिटी है वो आपको बहुत ही बढ़िया दी हुई है। काफ़ी कॉम्पैक्ट डिज़ाइन का है और देखने में भी काफ़ी बढ़िया लगता है। जहाँ से आप इसे परचेज कर सकते हैं मैंने उसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो अगर आपका बजट 1000 रुपये है तो ये स्पीकर आप परचेज कर सकते हैं। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि आपको आने वाले नोटिफिकेशन चैनल में मिल जाए। तो बस दोस्तों मैं परितो नेथानी साइनिंग ऑफ।